एक शांत सी गली में एक अकेला कुत्ता रहता था। उसका कोई दोस्त नहीं था, जब तक एक दिन एक छोटा चूहा उसे मिलने नहीं आया। धीरे धीरे दोनों अच्छे दोस्त बन गए, साथ खेलते, साथ खाना ढूंढते और रात को एक ही कोने में सो जाते। पर एक दिन गली में कुछ बड़े कुत्ते आ गए। उन्होंने छोटे चूहे को देखकर उसका पीछा किया। कुत्ता उसे बचाने के लिए बीच में आ गया, पर वो बड़े कुत्ते बहुत ताकतवर थे। उन्होंने उसे बहुत चोट पहुंचाई। चूहा रोते हुए कुत्ते के पास बैठ गया। कुत्ता मुस्कुराते हुए बोला, तुम ठीक हो ना मेरे दोस्त? और धीरे धीरे उसकी सांस थम गई। चूहा ने उस रात से खेलना छोड़ दिया। वो हर रोज उस कोने में जाके बैठता